Hello everyone, welcome to Lukman IS. Today we are going to have the Hindu analysis of 11th July 2020. So we know that 11th July, the significance of date. First of all, let me tell you that it is World Population Day. So 11th July, so basically it was recommended by United Nations Development Program in 1989, and first time it was observed in 1990. So 11 July 1990 से ये हम ऑब्जर्व करना शुरू किया है. एंड व्हाई इट इज ऑब्जर्व्ड, टू लेट्स से ब्रिंग फोकस ऑन पॉपुलेशन इश्यूज एंड इम्पॉर्टेंस ऑफ फैमिली प्लानिंग ऑल ओवर द वर्ल्ड. फाइन, so let us move on to some important articles that have appeared today in the Hindu newspaper. So what are these articles, one by one see, we'll see for first mains examination and then for prelims examination. So first article, important article, we can see the editorial, page number 6, crime as punishment. So here the article has the context of, let's say, encounter of Vikas Dubey, the gangster from UP, Uttar Pradesh, right? And the encounter by UP police, recently we have seen that. And now the article focuses on two aspects. One is governance and second is from ethical perspective. Fine. So what the article is talking about, some brief background about what the, let's say, police version of the incident is talking about, that he was being transported without handcuffs and he snatched weapons and all. Fine. So basically the article is saying that the episode of Dubey's serial crime should be no defense if the shooting turns out to be extrajudicial killings. ठीक है, अभी कोई हमारे पास evidence तो है नहीं है, जो भी police का version है right now हम उसको assess कर रहे हैं. However, if it is, let's say, a kind of revenge taken by the police of the previous incidents wherein 8 to 10 police officers and constables died in that ambush, and that is not the, let's say, kind of justice we want here, the article is talking about. So any demand of probity and accountability, these are two important values, ethics in governance topic hum dekhte hai, ya civil services values jiski baat karte hai ethics mein, right? So any demand of probity and accountability in police and military is often contested on the supposed ground that it emerges from the support for criminals, terrorists and enemies of the state. So basically ye article ye bol raha hai ki jaise hi abhi ye topic ke upar samjho bahut sare criticism aayenge ye incident ke upar, aur agar koi ye police ko criticize kiya jata hai ki isme accountability nahi hai police ki, police ne probity nahi dikhai hai, ठीक है, तो उनको क्या बोला जाएगा? उनको बोला जाएगा कि आप देश के दुश्मन हैं, ठीक है, या फिर उनको बोला जाएगा कि यू सपोर्ट दीज क्रिमिनल्स या टेररिस्ट एक्टिविटीज़, ठीक है. तो देखा जाए तो ये एक इर्रेशनल बोलते हैं हम कमेंट है या स्टेटमेंट है. तो दैट्स व्हाई द आर्टिकल इज फोकसिंग ऑन दैट, द मेजॉरिटी ऑफ पीपल हु अलाइन विद द, लेट्स से, फिलोसॉफी ऑफ द गवर्नमेंट और वी कैन से दीज पुलिस इंस्टीट्यूशंस, that is having some kind of irrational thinking, and therefore there is a need of critical questioning to these incidents and the motives behind it. The process of establishing guilt and executive punishment is not an incidental part of justice but its integral soul. So basically the process of establishing guilt and executing the punishment under rule of law through process, let's say we can say through judiciary, when it establishes the guilt and awards the punishment to the culprit or let's say criminal, that gives the, let's say, sense of justice, right? So basically when we talk about the statement that justice is should not only be done, rather it should be seen as done, theek hai, to extra judicial killings, for example jo last year humne dekha Cyberabad police jo hai na Hyderabad mein जो गैंगरेप वाला केस हुआ था, इन दैट केस ऑल्सो पुलिस शॉट डेड 4 पीपल अक्यूज्ड इन दैट केस, एंड पीपल सेलिब्रेटेड दिस इन द स्ट्रीट्स, दे अप्रिशिएटेड द एक्ट ऑफ पुलिस. हाउएवर लेटर ऑन जुडिशरी हैज टेकन ऑन
the investigation of the incident and all these things. However, they have been lenient towards police. It has been, let's say, observed that. Okay, so that's why the social sanction of instant justice by the state agents might have leached into institutions that are mandated to enforce rule of law. तो ऐसा होने के बाद जो है हम रूल ऑफ लॉ या जस्टिस जिसको बोला जाता है उसको हम सही से डिलीवरी नहीं दे पाते हैं, ठीक है। जब जो रूल ऑफ लॉ होता है उनको एनफोर्स करने वाले जो इंस्टीट्यूशंस होते हैं, फॉर एग्जांपल इन्वेस्टिगेशन इंस्टीट्यूशन, फॉर एग्जांपल पुलिस है, NIA है, CBI है, ये सारे जो है वो रूल ऑफ लॉ एनफोर्समेंट करने वाले इंस्टीट्यूशन हैं। अगर उनमें, ठीक है, अकाउंटेबिलिटी नहीं है और उनमें अगर लोग क्या सोचते हैं ये अगर ज़्यादा मैटर करने लगा तो वहाँ पे हम बोल सकते हैं कि जस्टिस डिलीवरी नहीं होगा। सोशल सैंक्शंस, फाइन। सो वी कैन कंक्लूड दैट मॉब जस्टिस इज नो जस्टिस एट ऑल। ओके, तो हम देख रहे हैं बहुत ऐसे इंसिडेंट्स है, एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग्स है, या फिर हम देखते हैं कि कभी कभी जेल में ऐसे सिचुएशंस तैयार किए जाते हैं वहाँ पे जो क्रिमिनल्स होते हैं उनकी डेथ हो जाती है, ठीक है। या फिर हम बोल सकते हैं कि अभी बहुत बार ऐसा होता है, जैसे अभी जो रिसेंट इंसिडेंट हुआ था तमिलनाडु में, हमने डिस्कस किया था थोड़े दिन पहले, जहाँ पे एक फादर और सन की डेथ हुई थी, वहाँ पे बहुत ज़्यादा एक्सेसेस यूज़ ऑफ पावर जो हम बोलते हैं कि जेल में यूज़ किया गया था पुलिस ने। तो ये सारी जो चीज़ें हम बोलते हैं कि रूल ऑफ लॉ के अंडर नहीं आती है, एक्सेस यूज ऑफ पावर जिसको बोला गया है, ठीक है। तो मॉब जस्टिस इज नॉट जस्टिस एट ऑल, एंड व्हेन लॉ एनफोर्सर्स शॉर्ट सर्किट ड्यू प्रोसेस द डैमेज टू स्टेट इंस्टीट्यूशंस इज सीवियर एंड लॉन्ग लास्टिंग। सो व्हाई वी रीड एडिटोरियल फॉर आवर एग्जामिनेशन फॉर दिस लैंग्वेज, ओके। ऑल दीज लेट्स से स्टेटमेंट्स आर वेरी इंपॉर्टेंट टू राइट, लेट्स से इन मेन्स एग्जामिनेशन फॉर SA एज वेल एज GS पेपर्स, फाइन। सो वेयर यू कैन यूज दिस इन लेट्स से पॉलिटी एंड गवर्नेंस एंड एथिक्स पेपर ऑल्सो, एंड वॉट काइंड ऑफ क्वेश्चन वी कैन एक्सपेक्ट हियर, वेन द इंस्टीट्यूशन दैट आर मैंडेटेड टू एनफोर्स रूल ऑफ लॉ स्टार्ट्स वर्किंग आउटसाइड द लॉ देन दे मेक ट्रैवेस्टी ऑफ जस्टिस, डिस्कस द स्टेटमेंट विथ रेफरेंस टू एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग्स इन इंडिया। तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं ऐसा क्वेश्चन, पिछले एक साल में ऐसे दो तीन इंसिडेंट्स हुए हैं एंड दे हैव लेड टू अप्रोर ऑल ओवर द इंडिया। नॉट ओनली मस्ट जस्टिस बी डन, इट मस्ट ऑल्सो बी सीन टू बी डन, और यहाँ पे हम बोलते हैं कि प्रोसीजरल जस्टिस बहुत इम्पोर्टेंट होता है। तो जो प्रोसीजर है वो सही से फॉलो की गई है कि नहीं, ठीक है, तो वो बहुत इम्पोर्टेंट होती है। और जब ये सेंस ऑफ जस्टिस जिसको बोला जाए ना, तभी आता है जब ये सारे प्रोसीजर्स फॉलो की जाती है। अब्रप्ट जब जस्टिस होता है, ठीक है, या फिर हम बोलते हैं कि कोई एक जहाँ पे जो विक्टिम है, विक्टिम को जब अगर सेंस ऑफ जस्टिस नहीं आएगा तो वो जस्टिस डिलीवरी नहीं है, ठीक है। सो वी कैन एक्सपेक्ट सच काइंड ऑफ क्वेश्चन इन एथिक्स ऑल्सो, एक्सप्लेन विथ एग्जाम्पल्स, यू कैन गिव सम एग्जाम्पल्स ऑफ लेट्स से एक्सेसेस ऑफ पुलिस इंस्टीट्यूशंस और एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग्स ऑल्सो, फाइन। सो नेक्स्ट आर्टिकल, अगेन द एडिटोरियल ऑन पेज नंबर 6, रिफॉर्म विथ कॉशन, एंड द कंटेक्स्ट ऑफ दिस लेट्स से आर्टिकल, इट इज टॉकिंग अबाउट द रिसेंट फॉर्मेशन ऑफ कमिटी फॉर रिफॉर्म ऑफ क्रिमिनल लॉ बाय यूनियन होम मिनिस्ट्री। नाउ दिस इज इम्पॉर्टेंट फ्रॉम पर्स्पेक्टिव ऑफ पॉलिटी एंड गवर्नेंस, अगेन GS2 पेपर, फाइन। So, what are the criminal laws? Let's say criminal law in India constitutes important three, let's say codes, penal code, Indian Penal Code of 1860, Code of Criminal Procedure 1973 जो reform किया गया, Indian Evidence Act जो British era का ही है 1872, ठीक है। तो time to time they have been amended after independence also, however they largely still reflects the colonial era mindset, okay. So that's why there is a need of reform, and from time to time there has been let's say attempts, for example Justice V.S. Malimath Committee in 2003, या फिर Justice Verma Committee 2013, Justice Verma Committee पता है हमें जो Nirbhaya केस हुआ था उसके बाद Justice Verma Committee ने criminal law amendment के लिए हमने वो committee देखी थी, उसके बाद criminal law amend किया गया था
आईपीसी सेक्शन के, ठीक है, और सीआरपीसी में. फाइन. सो व्हाट द आर्टिकल इज सेइंग दैट देर इज सम काइंड ऑफ क्रिटिसिज्म दैट इज डन इन द आर्टिकल अबाउट दिस कमिटी एस्टेब्लिश्ड बाय होम मिनिस्ट्री ड्यूरिंग सच चैलेंजिंग टाइम्स ऑफ लेट्स से कोविड पैंडेमिक. व्हाट द आर्टिकल लेट्स से क्रिटिसिज्म वी कैन से हियर द मैंडेट ऑफ कमिटी इज वेग एंड ओपन टू मल्टीपल इंटरप्रिटेशंस. It is also not clear why law commission is not given let's say this task and why separate committee is formed. Short time frame and limited scope of public consultation. Lack of diversity, all members committee hai. It has begun its work in the midst of pandemic because and many experts may not be able to give their opinion because of this lockdown period or we can say pandemic period. Toh sahi tarike se us pe कंसल्टेशंस नहीं होंगे या डेलिब्रेशन नहीं होगा, डिस्कशन नहीं होगा. ओके, सो दैट्स व्हाई व्हाट इज द वे फॉरवर्ड. वे फॉरवर्ड बहुत ही अच्छा स्टेटमेंट दिया है इन्होंने. कॉम्प्रेंसिव लीगल रिफॉर्म्स इज समथिंग दैट रिक्वायर्स केयरफुल कंसिडरेशन एंड गुड डील ऑफ डेलिब्रेशन. ठीक है, तो इसकी ज़रूरत है और इसके लिए हमने जेन्यून अटेम्प्ट करना चाहिए टू हैव अ वाइडर कंसेंसस ऑन वेरियस एस्पेक्ट्स लाइक let's say ways to speed up trials, protect witnesses, address the travels of let's say victims, improve investigation mechanisms. ये सारा criminal law justice system में आता है. criminal justice system जिसमें सारे ये problems है, ठीक है. तो criminal justice system जो है हम देखते हैं कि जो pending cases है या सारी जो चीज़ें बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं, ठीक है. तो हमारे यहाँ पे criminal justice जो है वो adversarial है. हम उस पर ज़्यादा फोकस करते हैं और इसकी वजह से ये डीले होता रहता है, राइट. सो दैट्स वाई देर इज नीड ऑफ रिफॉर्म्स विद द चेंजिंग कंटेक्स्ट ऑफ सोसाइटी. फाइन. सो कंक्लूजन, रिफॉर्म इज बेस्ट अचीव्ड थ्रू कॉशियस एंड इंक्लूसिव अप्रोच. फाइन. सो वाइडर कंसल्टेशंस एंड वाइडर कंसेंसस इज टू बी बिल्ड ऑन दिस लेट्स से क्वेश्चन एंड रिफॉर्म. व्हाट काइंड ऑफ क्वेश्चन वी कैन एक्सपेक्ट? क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम रिफॉर्म्स आर let's say needed but should be carefully drafted with good deal of deliberation and wider consensus coming. Fine. So ya fir aapko evaluate bhi bola ja sakta hai yahan pe. Fine. So next article we can consider is on again page number 6, editorial, do we need a fiscal council. Very good article by D. Subba Rao, the former governor of Reserve Bank of India. So the article is focusing on let's say need of a fiscal council, a separate body which can independently evaluate the fiscal stance of the government for that particular fiscal year. Okay, at present we know that the government is required to let's say spend a lot. There is a pressure on the government to spend a lot to let's say have a recovery of economy because of whatever the lockdown period we have and the slowdown in economy. So there is immense pressure on the government. However, if the government starts let's say what you can say spending more and more, what will happen? Because of that there will be let's say problem in ratings, sovereign ratings of the country. Okay, so the complete article is talking about this aspect. So let us try to understand. There can be question for example, examine the idea of let's say having a fiscal council to ensure the fiscal prudency by the government. इस तरीके से question आ सकता है, तो यहाँ पे आपको उसका matter मिलेगा. तो what the article is saying? Yes, the fiscal council is permanent agency with a mandate to independently assess the fiscal plans of the government, projections against the parameters of macroeconomic sustainability, and put its finding in the public domain. Okay, so this is very important so as to have trust on the government that the government will be able to have this prudency in the government spending and the let's say debt management. Okay, so it was first recommended by 13th Finance Commission, it was endorsed by 14th Finance Commission as well as FRBM Review Committee by headed by N.K. Singh. Okay, so according to IMF data, about 50 countries around the world have established this such kind of fiscal councils with varying degree of successes we can say. And do we really need the fiscal council? Article or the author he is let's say discussing that whether do we need such kind of fiscal council. Some benefits are there. For example, it will give an
independent and expert assessment of government fiscal stance, thereby aid the informed debate in the parliament. It is saying that at present we know that RBI as well as let's say CAG, all these institutions are there to assess this what you can say government's fiscal stance. However, the parliament is not having such kind of informed debate at present, and therefore such kind of expert opinion can help in that. As a watchdog, it will prevent the government from gaming the fiscal rules through creative accounting. However, it is also saying that for that purpose, at present there is an institutional mechanism by CAG, Comptroller and Auditor General. Okay, so we need not to have separate agency, and we do not want just another costly bureaucratic structure. ठीक है, जैसे हम एक मतलब प्रॉब्लम को टैकल करने के लिए हमेशा एक नई बॉडी क्रिएट करने की कोशिश करते हैं, रादर देन फाइंडिंग द सॉल्यूशन फ्रॉम द एग्जिस्टिंग ब्यूरोक्रेटिक स्ट्रक्चर और लेट्स से इंस्टीट्यूशन. ओके, सो दैट्स व्हाई द आर्टिकल इज प्रोवाइडिंग वे फॉरवर्ड आल्सो, वेरी गुड वे फॉरवर्ड इट इज टॉकिंग अबाउट. सो देर कैन बी अ वीक बिफोर शेड्यूल्ड बजट लेट्स से प्रेजेंटेशन, द कैग कैन फॉर्म लेट्स से थ्री मेंबर कमिटी for 5 week duration with a limited mandate of scrutinizing the budget after it presented in parliament for its fiscal stance. Fine. तो अभी ये नया जो committee appoint करेगा CAG limited time period के लिए, now it will scrutinize the budget for its fiscal stance, and the secretariat of CAG let's say or secretariat for this committee will be provided by CAG's office and the logistic support also. And there can be members of finance committee, let's say ministry, RBI, CSO, Niti Aayog, इनके सारों के members एक एक हम वो committee में add कर सकते हैं या फिर secretariat में add कर सकते हैं, so as to have let's say consensus on all these evaluation. ठीक है, तो ऐसा एक unique solution उन्होंने दिया हुआ है और बहुत अच्छी बात भी है. We know that FRBM Act, yes it was passed but yes wo effective nahi raha hai to check on the fiscal deficit, and that's why it is let's say the new mechanism proposed we can have it. So yes, conclusion mein hum bol sakte hain bureaucratic expansion is a one way street, hum usko return ya fir hum bolte hain ki wo badhta jata hai. Hum dekh rahe hain ki sare jo institutions government jo lata hai regulatory mechanism ke liye ya sovereign, to wo kabhi kam nahi hota hai, वो बढ़ता जाता है. ठीक है, और ये एक आर्टिकल में आखिर में बताया गया है कि इट इज अ वन वे स्ट्रीट एंड दैट्स व्हाई वी डू नॉट वांट इट, रादर एग्जिस्टिंग मैकेनिज्म से ही सॉल्यूशन निकाला जा सकता है. फाइन, सो व्हाट काइंड ऑफ क्वेश्चन वी कैन एक्सपेक्ट हियर, एग्जामाइन द आइडिया ऑफ हैविंग फिस्कल काउंसिल टू एंश्योर द फिस्कल प्रूडेंस ऑन द गवर्नमेंट ऑफ द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया. ठीक है, तो ऐसे आपको क्वेश्चन देख सकते हैं कि फिस्कल काउंसिल का पर्पस क्या है, यहाँ पे आपको दिया गया है. ठीक है, और वर्ल्ड में कहाँ कहाँ वो है, कितने कंट्रीज में, और रिकमेंडेशन किसने दिया था, 13th फिनेंस कमीशन ने, ये सब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए अभी. ठीक है, सो फॉर GS3 पर्पस, यहाँ पे इकोनॉमी की बात करते हैं हम, मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी की बात करते हैं या फिर फिस्कल डेफिसिट एंड ऑल. ठीक है, फिस्कल पॉलिसीज ऑफ द गवर्नमेंट. ओके, सो मूविंग ऑन टू नेक्स्ट आर्टिकल. Here in this article, what the article is saying, it suggests that earlier from Pakistan there was smuggling of arms or drugs or counterfeit currencies through camels and let's say trained personnel. However, now there is a new kind of mechanism they have adopted, and that is through drones they are smuggling all these things. Okay. And that's why there is a need of smart border management. So what let's say we can add on this aspect, आपको GS3 में internal security नाम का topic है और उसमें border management हम question expect कर सकते हैं. ठीक है, तो smart border management is different from द एग्जिस्टिंग बॉर्डर मैनेजमेंट, और वो कंसेप्ट क्या है आप आज डिटेल में देखेंगे थोड़ा सा. तो एग्जामाइन द नीड ऑफ स्मार्ट बॉर्डर मैनेजमेंट मैकेनिजम्स इन इंडिया, गिव सच इफेक्टिव मेजर्स टू इंश्योर इफेक्टिव बॉर्डर मैनेजमेंट. सो उस क्वेश्चन को आंसर करने के लिए हम देखते हैं, तो
कोई भी बॉर्डर मैनेजमेंट मेजर्स जो होते हैं वो जनरली हम बोलते हैं कि तीन चीज़ों में डिवाइड होते हैं, कौन से? पीपल, प्रोसेस एंड टेक्नोलॉजी। ठीक है, तो पीपल में क्या आता है, प्रोसेस में क्या आता है, टेक्नोलॉजी में क्या आता है, मैनेजमेंट में देखते हैं। जैसे पीपल में आप देख सकते हैं कि जो भी आर्म फोर्सेस है, ठीक है, आर्म फोर्सेस जो है वो पीपल में आता है। ठीक है, तो वो डायरेक्टली हम देखते हैं कि जो लोग हम वो पेट्रोल करते हैं वहाँ पे जो भी चीज़ें हैं। उसके बाद प्रोसेस में किया जाता है, चाहे ICP, ज्वाइंट पेट्रोलिंग, जैसे कि इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट है, ज्वाइंट पेट्रोलिंग किया जाता है, आर्मी हो या फिर बाकी के आर्म फोर्सेस सब मिलके जो ज्वाइंट पेट्रोलिंग होता है, तो उसको प्रोसेसेस बोला गया है। और थर्ड है टेक्नोलॉजी, जैसे कि वेपन्स है, इक्विपमेंट, सर्विलेंस, कम्युनिकेशन, तो इनको बोला गया है टेक्नोलॉजी, यूज ऑफ टेक्नोलॉजी। तो जो स्मार्ट बॉर्डर मैनेजमेंट होता है तो वो ज़्यादातर फोकस किस पे करता है, यूज ऑफ टेक्नोलॉजी। सो यूज ऑफ टेक्नोलॉजी बाय द लेट्स से दिस बॉर्डर आर्म फोर्सेस और इन दिस प्रोसेसेस। सो व्हाट इज द नीड ऑफ दिस स्मार्ट बॉर्डर मैनेजमेंट? तो हम बोल सकते हैं एनेबलिंग इफेक्टिव कम्युनिकेशन एंड कोऑर्डिनेशन अमंग ऑल सिक्योरिटी एजेंट्स, कंट्रोलिंग इलीगल ट्रैफिकिंग ऑफ गुड एंड लेट्स से पीपल, न्यूट्रलाइजिंग थ्रेट्स लिंक्ड टू टेररिज्म एंड ऑर्गेनाइज क्राइम एंड चेकिंग इलीगल माइग्रेशन। डायरेक्ट पॉइंट है आपको एग्जाम लिखने के, एग्जाम में लिखने के लिए। ठीक है, तो ये आंसर में लिखना है डायरेक्टली बॉर्डर मैनेजमेंट में, स्मार्ट बॉर्डर मैनेजमेंट। सो व्हाट कंस्टिट्यूट स्मार्ट बॉर्डर मैनेजमेंट? यू कैन सी दिस डायग्राम हियर दैट लेट्स से इफ यू टॉक अबाउट बियॉन्ड द बॉर्डर्स, ठीक है, तो इंडिया के बॉर्डर के बियॉन्ड अगर स्मार्ट बॉर्डर मैनेजमेंट की बात की जाए तो उसमें क्या क्या आता है? विजिलेंस आता है, इंटेलिजेंस आता है, जैसे कि रॉ होता है ना, टाइगर जिंदा है, सलमान खान रॉ में था ना, वो तो वो इंडिया में थोड़ी था, वो इंडिया के बाहर जाके इंटेलिजेंस देखता था, राइट? तो उसी तरीके से हमारे इंटेलिजेंस एजेंसीज के मेंबर्स होते हैं जो बियॉन्ड बॉर्डर्स हम देखते हैं, उसमें विजिलेंस होता है, अर्ली वार्निंग सेंसर्स होता है, बफर जोन, कोस्टल सिक्योरिटी और सर्विलियंस। हम देखते हैं कि कोस्टल सिक्योरिटी में हम हमारे जो टेरिटोरियल वाटर्स है, ईज हेड है, वहाँ पे सर्विलियंस रखते हैं, फाइन। या फिर बॉर्डर एंड गेट्स के बारे में देखे जाए तो ऑल वेदर सर्विलियंस होता है, पेरीमीटर वॉच टावर्स होते हैं, पीडास, तो ये जो है पेरीमीटर एंड लेट्स से डिटेक्शन असेसमेंट सर्वे होता है, पीडास जो है वो, या फिर गेट्स, एंटी ड्रोन मेजर्स है, पेट्रोल्स है, व्हीकल्स है, पर्सनल बैरियर्स है, तो ये सारी चीज़ें कहाँ पे यूज़ होगी? बॉर्डर एंड गेट्स पे। या फिर कोर एरियाज़ की बात की जाए तो वहाँ पे सर्विलेंस होगा, इंट्रूजन सेंसर्स होंगे, गार्डिंग होगा, ठीक है, तो फेंसिंग होगा, ये सब चीज़ें होगी। या वाइटल एरियाज़ की बात की जाए तो वहाँ पे फिर से सर्विलेंस सेंसर्स होगा, या फिर व्हीकल मैनेजमेंट, ये सारी चीज़ें होंगी। ठीक है, तो इस सबको बोला गया है स्मार्ट बॉर्डर मैनेजमेंट, और आप देख रहे हैं इसमें सबसे ज़्यादा जो है वो टेक्नोलॉजी का यूज़ होगा, इसलिए उसको स्मार्ट बोला गया है। ठीक है, यूज ऑफ टेक्नोलॉजी, तो इससे आपका डायरेक्ट आंसर बनता है, ठीक है, कि रीजन क्या है, नीड क्या है, और यहाँ पे वे फॉरवर्ड जो है कि कैसे स्मार्ट बॉर्डर मैनेजमेंट किया जाता है। ठीक है, यस, सो मूविंग ऑन टू नेक्स्ट आर्टिकल फॉर प्रीलिम्स पर्पज, टर्की टर्न्स आइकॉनिक म्यूजियम हाजिया सोफिया इन टू मॉस्क। तो टर्की में ये एक इम्पॉर्टेंट यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट थी, तो वहाँ के गवर्नमेंट ने ये म्यूज़ियम को कन्वर्ट कर दिया है उनके हम बोल सकते हैं मॉस्क में, वहाँ पे अभी प्रे करने के लिए अलाउ करने वाले हैं। नाउ व्हाट इज व्हाट द लेट्स से मॉन्यूमेंट इज टॉकिंग अबाउट? द मॉन्यूमेंट इज 1500 ईयर ओल्ड मॉन्यूमेंट रिवर्ड बाय बोथ क्रिश्चियंस एंड मुस्लिम्स अलाइक। ठीक है, तो दोनों के लिए उतना ही इम्पॉर्टेंट है क्योंकि वहाँ पे क्रिश्चियन बाइजेंटाइन एंड मुस्लिम ओटोमन एम्पायर्स की हिस्ट्री है दोनों की। ठीक है, तो पहले वो क्रिश्चियंस के पास था, बाद में ओटोमन लीडर ने उसको कैप्चर कर दिया था और उसको मॉस्क में कन्वर्ट किया था, बट बाद में इंडिपेंडेंस जो है टर्की को मिलने के बाद उन्होंने लिबरल लीडर्स ने उसको म्यूजियम में कन्वर्ट कर दिया था, तो अभी उसको फिर से मॉस्क में कन्वर्ट करने का वो सोच रहा है। ठीक है, तो उसमें क्या क्या है कि उसमें अरेबिक नेम्स ऑफ अर्ली मुस्लिम खलीफ्स अलॉन्ग साइड द मॉन्यूमेंट्स एंशियंट क्रिश्चियन आइकोनोग्राफी, तो वहाँ पे उन्होंने अभी देखो कल्चरल एस्पेक्ट है ये,
ठीक है, तो कल्चरल एस्पेक्ट में हम देखा जाए तो यहाँ पे क्रिश्चियन और मुस्लिम कल्चर दोनों दिखाई देता है वो मॉन्यूमेंट में. फाइन, सो व्हाट काइंड ऑफ प्रीलिम्स क्वेश्चन वी कैन एक्सपेक्ट ऑन दिस टॉपिक? हियर सच काइंड ऑफ क्वेश्चन कैन बी आस्क्ड. वी नीड टू नो दैट, हमने पहले भी बोला है कि जो भी वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स होते हैं वो आपके लिए इम्पॉर्टेंट होते हैं एग्जाम के लिए, प्रीलिम्स के लिए. तो ये वर्ल्ड हेरिटेज साइट है हजिया सोफिया, तो ये इसराइल में नहीं है, तो कहाँ पे है? टर्की में है. और वो जोरास्ट्रियन नहीं है, तो वहाँ पे कहाँ कल्चर है, कौन सा कल्चर है? क्रिश्चियंस का हिस्ट्री. तो ये इसराइल रखा है इसलिए हमने यहाँ पे जोरास्ट्रियन रखा था, ताकि आप कंफ्यूज हो. इसराइल में जोरास्ट्रियंस या फिर ईरान में होता है तो भी हम बोल सकते हैं कि यहाँ पे ज्यूज, सॉरी इसराइल होता है तो यहाँ पे ज्यूज का कल्चर लिखा जा सकता था, या फिर यहाँ पे ईरान लिखा जाता है तो आपको कंफ्यूज कर सकते हैं जोरास्ट्रियन से. ठीक है, तो ये आपको एग्जैक्टली कुछ चीज़ें पता होगी तो ही आप आंसर पाओगे. ठीक है, तो यस सॉरी यहाँ पे ये जो है इसका ऑप्शन जो है यहाँ पे 2 ओनली होना चाहिए था. ठीक है, तो वो मिस्टेक हो चुका है यहाँ पर. ठीक है, आंसर जो है वो 2 ओनली होना चाहिए था. फाइन, सो मूविंग ऑन, यस दीज वेर द इम्पॉर्टेंट लेट्स से आर्टिकल्स. नाउ द इम्पॉर्टेंट कैप्शंस एंड कोटेशंस. हमने ये शुरुआत के जो आर्टिकल देखा था उसमें एडिटोरियल में ये आर्टिकल्स थे, जहाँ पे हमने देखा था कि ये एथिक्स एंड गवर्नेंस में यूज हो सकता है, या फिर हमने देखा था कि लॉ एनफोर्सर्स और ये जो है लीगल रिफॉर्म सिस्टम के लिए ये देखा था. ठीक है, तो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम रिफॉर्म्स जो हमने देखा था इसमें ये यूज़ कर सकते हैं. सो इफ द एसे इज टॉकिंग अबाउट लेट्स से गवर्नेंस प्रोसेस, क्रिमिनल जस्टिस रिफॉर्म्स एंड ऑल दिस थिंग्स, यू कैन यूज सच काइंड ऑफ स्टेटमेंट इन दैट एसे ऑल्सो. फाइन, सो दिस वॉज अबाउट द हिंदू न्यूज़ पेपर. सो फॉर फर्दर इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग लेट्स से एडिटोरियल डिस्कशन क्लासेस वेर इन डेप्थ एनालिसिस ऑफ ऑल मेन्स रिलेटेड इश्यूज इज डन बाय अंसारी सर एंड टीम, you can contact Lukman IAS. Thank you.